हेलो, वेलकम टू टेस्टी ट्रीट्स। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे, अपने अपने घरों में खुश और आबाद होंगे। बहुत मज़ेदार सी एक और रेसिपी लेके टेस्टी ट्रीट्स का किचन अपने व्यूअर्स के लिए हाजिर हो गया है। भाई, हम अपने व्यूअर्स की लिस्ट देख रहे थे कल और हमें पता चला कि हमें इंडिया से और यूनाइटेड स्टेट से लोग बहुत ज़्यादा देख रहे हैं और पसंद कर रहे हैं। तो बहुत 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 शुक्रिया आपके देखने का और पसंद करने का। आपको ये रेसिपी सीखना चाहते हैं तो कमेंट्स में हमें ज़रूर लिखिए, हम वो रेसिपी लेके आपके साथ हाजिर होंगे। फ़िलहाल तो हम बना रहे हैं झटपट मटन कढ़ाई। और जनाब, बहुत ही मज़े की बनने वाली मटन चॉप कढ़ाई है ये। मेरे पास कुछ चॉप्स थे, साथ में एक दो बोटियाँ मटन की भी थी। और हम बना रहे हैं बलोची टिक्का स्टाइल की मटन कढ़ाई। तो ये बहुत ही जल्दी बन जाती है, झटपट बनने वाली कढ़ाई है। अगर आपको कुछ समझ नहीं आ रहा और आपके पास मटन रखा हुआ है तो आप फटाफट से फ्रीज़र से निकाल लें और आज ही इसको ट्राई कर लें। तो जनाब, ये 1 केजी के करीब मटन ले लिया है मैंने, एक कुकर में डाल दिया है। इसमें 2-3 हरी मिर्चें डाल दी हैं, 1 टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दिया है और 1 केजी के करीब ही टमाटर डाल दिए हैं। जितना मटन या जितना गोश्त होगा उतने ही टमाटर आपने लेने हैं, तो इसकी ग्रेवी भी थोड़ी ज़्यादा बन जाएगी और खाने में भी बहुत मज़ा आएगा। क्योंकि उमूमन बाहर जाते हैं तो कढ़ाई वगैरह में तेल वगैरह होता है, मसाला होता है, तो उससे रोटी खा लेते हैं। लेकिन घर में हम सबको कढ़ाई के साथ या किसी भी सालन की ग्रेवी ज़रूर चाहिए होती है। तो ग्रेवी बनाने का यही तरीका है कि आप जितना गोश्त है उतने ही टमाटर ले लें, तो इससे ग्रेवी अच्छी भी बन जाएगी, ज़्यादा भी बन जाएगी और अच्छा सा इसका फ्लेवर भी आ जाएगा। तो बस जनाब, 1 केजी मटन, थोड़ा सा अदरक लहसुन का पेस्ट है, हरी मिर्चें हैं, टमाटर डालने के बाद मैंने इसमें डाल दिया 2 गिलास गर्म खौलता हुआ पानी, ताकि ये जल्दी से उबाल आ जाए। और कुकर को कर दिया बंद और चढ़ा दिया चूल्हे पर। जी हाँ जनाब, 15 मिनट के अंदर मेरा जो है वो गोश्त रेडी हो गया था। ये बेबी गोश्त था इसलिए जल्दी रेडी हो गया। आप इसे बीफ में बना लें या चिकन में बना लें, फिर आप इस स्टेप को स्किप कर दें। अगर आप चिकन पे बना रहे हैं तो इस स्किप को स्किप कर दें। और जो ये मसाला मैं बना रही हूँ, डायरेक्ट ही ये मसाला बनाने के बाद आप चिकन डाल दें तो 10-15 मिनट में आपकी कढ़ाई रेडी हो जाएगी। एक पैन में मैंने डाल दिए थे जो पानी, और जो टमाटर हमारे पास बॉईल हुए थे वो मटन अच्छा खासा गल गया था तो भुनाई के वक्त टूट सकता था, इसलिए मैंने इसे मटन को ऐड नहीं किया। और मैंने इसमें तमाम मसाले और टमाटर डाल के भुनने के लिए रख दिए थे। टमाटर के छिलके हमें निकाल लेने हैं, वरना टमाटर में जो छिलके होते हैं वो कढ़ाई का टेस्ट थोड़ा सा स्पॉइल कर देते हैं और मज़ा नहीं आता। साथ में मैंने डाल दिया था 3 से 4 खाने के चम्मच कुकिंग ऑयल। इसी स्टेज पे मैं सारे मसाले ऐड करूँगी। आप चाहें तो प्रेशर कुकर में भी ऐड कर सकते हैं, जल्दी बन जाएगा। लेकिन मुझे उस वक्त जो है वो जल्दी थी, तो मैंने टमाटर और गोश्त पहले गला लिया और फिर इसके बाद अब मैं यहाँ पे सारे मसाले जो है वो ऐड कर रही हूँ। आगे रमज़ान भी आ रहा है, अगर आप ऐसी कुछ चीज़ें बना के रखना चाहते हैं तो ये बना लें, इसके 2-3 पैकेट बना लें या फिर डब्बों में डाल लें और फ्रीज़र कर दें। जब भी आपका दिल चाहे सहरी में, इफ्तारी में, आप इसे निकालें और इन्जॉय करें। तो अब आ जाते हैं मसालों की तरफ। और मसालों में मैंने डाली थी लाल मिर्च, हल्दी, धनिया पाउडर, भुना कुटा ज़ीरा था, भुना कुटा धनिया था मेरे पास। क्योंकि बलोची टिक्का स्टाइल कढ़ाई है तो इसमें बलोची टिक्का स्टाइल ही मसाले डलेंगे। साथ साथ 1 टेबलस्पून चाट मसाला मैंने इसमें ऐड कर दिया था और 2 टेबलस्पून मैंने ऐड किया था कढ़ाई मसाला। किसी भी कंपनी का आप यूज़ कर लीजिए। ये सारे मसाले डालने के बाद मैंने इसे पकने के लिए छोड़ दिया, क्योंकि पानी बहुत ज़्यादा था तो पानी खुश्क होता जा रहा था और साथ साथ टमाटर की भुनाई भी हो रही थी। तो जनाब, अब इस स्टेज पे अगर आपके पास चिकन है ना तो आप चिकन डाल दें इसमें, और चिकन डालने के बाद आप इसे पका लें। 15-20 मिनट में आपका मसाला भी भुन जाएगा, साथ साथ चिकन भी गल जाएगी, तो आपकी कढ़ाई चिकन की जो है वो रेडी हो जाएगी। आप पनीर से भी बना सकते हैं। अगर आपने कभी पनीर कढ़ाई नहीं खाई तो इस मसाले में आप पनीर डाल दें और पनीर डालने के बाद इसे दम दे दें तो पनीर कढ़ाई भी आपकी रेडी हो जाएगी। मस्त ट्राई कीजिएगा, मुझे ज़रूर कमेंट में बताइएगा कि आपने ट्राई की तो कैसी बनी। तो जनाब, मसाला भुन रहा था बहुत ज़बरदस्त तरीके से और बहुत ही मज़ेदार सी खुशबू आ रही थी। तो बस लिमिटेड मसालों से बनती है, झटपट सी कढ़ाई है। तो एक बार ज़रूर बनाइएगा और वीडियो अच्छी लग रही है तो लाइक कर लें, शेयर करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें, क्योंकि आगे बहुत ज़बरदस्त सी यूनिक स्टाइल की रमज़ान रेसिपीज़ भी आपके लिए आ रही हैं और साथ साथ बहुत ज़बरदस्त से स्नैक्स और डिज़र्ट्स भी आ रहे हैं। तो जनाब, ये मसाला जब मेरा अच्छे से भून गया, तेल ऊपर आ गया, तो मैंने इसमें अपना बॉईल किया हुआ मटन ऐड कर दिया था। अब मटन ऐड करने के बाद इसे दम देना था, और दम देना था बस 15 से 20 मिनट के लिए। साबुत हरी मिर्चें ऐड की हैं, थोड़ी सी कसूरी मेथी ऐड की है, एक टुकड़ा मैंने इसमें मक्खन का ऐड किया है, ऑप्शनल है। इससे बहुत अच्छा खुशबू भी आती है और फ्लेवर भी आता है। अगर आप डालना चाहें तो ज़रूर डालें, बहुत अच्छा सा इसके साथ टेस्ट आ जाता है। कसूरी मेथी ऐड कर दी, जिंजर ऐड करा था मैंने थोड़ा सा,
और ये सब चीज़ें डालने के बाद मैंने थोड़ी देर इसे दम पे रख दिया था हल्की आंच पे, ताकि क्योंकि मटन हमारा बॉयल है तो उसमें मसाले अच्छे से रच बस जाएँ, मिर्चें थोड़ी नरम हो जाएँ, मक्खन थोड़ा पिघल जाए, कसूरी मेथी और अदरक का टेस्ट पूरी कढ़ाई में रच बस जाए, तो हमारी कढ़ाई जो है वो मज़ेदार सी रेडी हो जाएगी। अदरक थोड़ा सा ऐड किया और थोड़ा सा मिक्स करने के बाद मैंने इसे दम पे रख दिया था। बिल्कुल लो फ्लेम पे 15 से 20 मिनट दम दे दिया। मज़ेदार से गार्लिक नान थे रायता सलाद के साथ इसे मैंने सर्व किया। बहुत अच्छी बनी थी, बहुत मज़ेदार सी बनी थी। मस्ट ट्राई कीजिएगा। लिमिटेड मिर्चें थी, बहुत तीखी भी नहीं थी। सारे मसाले ऊपर स्क्रीन पे लिखे हैं और मुझे ज़रूर बताइएगा कैसे बनी। ट्राई करने के बाद मुझे दुआओं में ज़रूर याद रखिएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफ़िज़।